हेलो फ्रेंड, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम करने वाले हैं समोसा ईटिंग चैलेंज। तो फ्रेंड्स, इसके पास रहेगा 20 समोसा और मेरे पास रहेगा 20 समोसा। और जो सबसे पहले खत्म करेगा वो होगा इस चैलेंज का विनर। बहुत सिंपल है। जो हारेगा तो उसके लिए एक मज़ेदार पनिशमेंट है आज। हाँ, तो वो पनिशमेंट को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो चलिए चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। चलिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देख लिया कि अभी मैं 20 समोसे में से अभी 11 ही खाया और ये 20 में से 13 खाएगा ना। हाँ, 13 खाया है। तो इसका ऑब्वियसली इसका विनर यही है। तो हमेशा की तरह, मतलब हमेशा नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमेशा ये जीतता है, मैं भी जीतता हूँ। तो हमेशा नहीं, हमेशा नहीं है। तो ये अभी जीत गया, तो पनिशमेंट होगा कि नहीं होगा ना? पनिशमेंट जरूर होगा यार। नहीं तो आज पनिशमेंट में मैं पटका है कुछ मज़ेदार पनिशमेंट है। तो फ्रेंड्स, इसको पनिशमेंट देंगे, पॉपकॉर्न में कॉफ़ी मिला कर देंगे। अरे भाई, क्या पनिशमेंट यार? अच्छा पटका क्या, इसमें क्या चीज मिला रहा है पता नहीं यार। तो फ्रेंड्स, ये पॉपकॉर्न है 5 रुपये का पॉपकॉर्न और ये 2 कॉफ़ी। मतलब 2 ही नहीं? दो नहीं, 2 मिला कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, सारा तो नहीं खाना पड़ेगा ना? सारा नहीं खाना पड़ेगा। नहीं, सारा खाना नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा ही खाऊंगा भाई। नहीं भाई, ये है भाई, अभी समोसा खा के ना पेट पूरा फुल हो गया है। वो तो होगा ही। हाँ, जल्दी डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, पॉपकॉर्न में मैंने कॉफ़ी मिला दिया। बहुत अच्छा लगेगा। अरे यार, ट्राई करता हूँ। पनिशमेंट है ना। पॉपकॉर्न का सारा मजा इसने खत्म कर दिया।
तो फ्रेंड्स जो जीता है उसको तो कुछ मिलना चाहिए। मैं क्या जीता मिलेगा? हूँ। कुछ नहीं मिलेगा तेरे को, समझा? नहीं, मेरे को मिलेगा। देख ये आ गया। नहीं ये मेरे, मैं जीता हूँ ना। थोड़ा लगा के। पनिशमेंट में भी हो गया है। तो फ्रेंड्स जैसे कि आपने देखा कि हमारा चैलेंज अभी खत्म हो गया है और ये इसका विनर था ये अभिजीत और मैं लीडर बन गया। तो पनिशमेंट भी मिल गया मुझे। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर भी करना है। मतलब ऐसे वहाँ तो जैसे मतलब वीडियो चारों तरफ फैला दो ज़्यादा 10 में मोटा। भाई रुक जाते हैं इधर। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए। जय हिंद। जय हिंद। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर जरूर लीजिए। करना और लाइक एंड शेयर जरूर करना दोस्तों। चलो डायलॉग सही बढ़ेगा ना। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर जरूर करना। फिर किसो भाई